In the name of Allah, the most gracious and the most merciful, my dear students, good morning to all of you. Hope you are well. Subject English, Class 8th, topic Porus and his elephant, dated 24th of July 2020. Assignment for Class 8 students. Answer the following questions. Number 1. Who was Porus? Number 2. Who went to meet his foe? Number 3. Who led up his troops on the other bank? Number 4. Who was injured? Fill in the blanks. The elephant was dash, faithful enemy. Dash was injured, porous elephant. Dash could rest without fear or dread, porous elephant. Dash was died, elephant porous. तो प्यारे बच्चों, हमारा जो ये लेसन था, यानी हमारा जो लेसन था ये तो कंप्लीट हो गया कल। तो आज मैंने आपके लिए ये असाइनमेंट यहाँ तैयार किए मुख्तसर से। तो प्यारे बच्चे, आप इनका जवाब दीजिएगा। तो इसी सबक से, इसी पोएम से मैंने कुछ क्वेश्चंस आपके लिए निकाले हैं। हु वाज पोरस, पोरस कौन था, ठीक। उसके बाद दूसरा है हु वेंट टू मीट हिज फो, कौन अपने दुश्मन को मिलने के लिए गया। अच्छा, उसके बाद है हु लेड अप हिज ट्रोपस ऑन द अदर बैंक, और चौथा है हु वाज इंजर्ड। फिर मैंने यहाँ आपके लिए फिल इन दी ब्लैंक्स यहाँ पे रखे हैं। द एलिफेंट वाज डैश, फेथफुल एनिमी, यानी कि जो हाथी था वो खैर ख्वाह था, ताबेदार था, या कि वो दुश्मन था। नंबर 2, डैश वाज इंजर्ड, डैश ज़ख्मी हुआ, पोरस हुआ या एलिफेंट हुआ। डैश कुड रेस्ट विदाउट फियर, और एलिफेंट। फिर है चौथा, डैश वाज डाइड, एलिफेंट पोरस। तो प्यारे बच्चों, आप ये असाइनमेंट करके, आज आपके लिए ये काम है, आप ये असाइनमेंट का काम करें, ठीक है, और अच्छी तरह से करें, क्योंकि जो लेसन है आपने अच्छी तरह से पढ़ा, आपको समझ भी आया होगा। और ये असाइनमेंट करने के बाद कल इंशाल्लाह हम टेक्स्ट बुक के जो क्वेश्चंस हैं वो करेंगे। फ़िलहाल आज इतना ही, तो आप ये अपना ये काम कर डालिएगा। तब तक के लिए अपने घरों पर ही बने रहें और समाजी दूरी बनाए रखें। थैंक्स।